गाइस, आज मेरी प्रेगनेंसी को 31 वीक्स एंड 6 डेज़ हो चुका है और मुझे हो चुका है कोल्ड एंड कफ। मेरे हस्बैंड को कफ एंड कोल्ड था, उनसे मुझे वायरल हो गया है। तो सुबह उठ के पहले मैंने किया ब्रेकफास्ट। कोल्ड एंड कफ था तो मैंने पिया सूप। होप कर रही थी कि शायद सूप से मेरा कफ और कोल्ड दोनों ठीक हो जाए। लंच में मैंने खाया था दाल राइस एंड सैलेड। उसके बाद ली थी मैंने अपनी मेडिसिन। उसके बाद खाया मैंने गुआवा आयरन की टैबलेट के बाद एब्जॉर्प्शन अच्छा होता है। डिनर हमने किया बिग बॉस का फिनाले देखते देखते। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।